अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप ये देख रहे हैं, ये सिरप, इसका नाम है रेमिसोल न्यू और 120 ml का है। इसमें जो दवाई मौजूद है जिसका फार्मूला है अमोनियम क्लोराइड क्लोरोफेनेरामिन मिलेट सोडियम सिट्रेट, और ये खांसी के लिए बहुत ही मुफीद है। और ये जो खुश्क खांसी है उसके लिए बहुत ही ज़बरदस्त सिरप है। और जैसे कि आप ये इसकी डेट देख रहे हैं और प्राइस भी देख रहे हैं, 60 रुपीज़ है और MFG डेट है 11/2022 से और एक्सपायरी डेट 2024, यानी 2024 से पहले आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसमें जो कंपोजिशन है वो है अमोनियम क्लोराइड 125 mg और अमोनियम सोडियम सिट्रेट 55 mg, क्लोरोफेनेरामिन मिलेट BP 2.5 mg, क्लोरोफेनेरामिन मिलेट BP 2.5 mg और ग्लिसरीन 150 mg। सिम्टम ही, और ये जो सिम्टम्स हैं, सिम्टम्स रिलीफ ऑफ प्रोडक्ट कफ एसोसिएशन, यानी जो सांस का अमल सही करता है और खांसी को दूर करता है। और ये अडल्ट्स के लिए 1 से 2 चम्मच, और इसे ठंडी जगह पर रखना चाहिए, धूप से बचाना चाहिए। और जैसा कि ये आप नीचे देख रहे हैं, ये रेमिंगटन फार्मास्यूटिक्स कंपनी है जिसने ये तैयार किया है, जो मुल्तान रोड पर वाक़ लाहौर पाकिस्तान में है। और ये बहुत ही अच्छी कंपनी है और इसे कम से कम दिन में 3 मरतबा यूज़ करना चाहिए, जिससे आपका खांसी बिल्कुल ही सेट हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी, ताकि आपको खांसी दोबारा ना हो। और इसके साथ ही साथ सिरप के साथ साथ आपको कुछ इंस्ट्रक्शन दी जाती हैं, जो यानी